कभी ट्राई कर लेंगे सब। मैं उस ओल्ड स्पाइस की दुकान के साथ सेक्स नहीं करने वाली। वो हम, ये मेरा भाई है अखिल। यो ब्रो। भाई यहाँ काम करते हैं? नहीं, डेट पे आया हूँ। वो एक्चुअली हम दोनों साथ में रहते हैं जयनगर में, इसके सेपरेशन के बाद से। ओह, तो आप लोग ऐसे ही साथ में डेट्स पे जाते हो और फिर लोगों के पीछे उनके बारे में बिच करते हो? No. Oh, sorry, I didn't want to interrupt. ये आपके डेट है? हाँ. ये दोनों भाई बहन है और हमारे पीछे हमारी बिचिंग कर रहे थे। One second. Did you imagine ketchup? इसने पक्का एल्गोरिदम रिग की होगी. Most likely, you two have very low compatibility. Ketchup इसकी कंपनी है. सुल्ले नाटका. You're sick. छी छी, कैसे कैसे लोग हैं दुनिया में? Dude, online dating is just one big lie. अपनी best pics online डालो, and then to make it sound more interesting, make up fake, cool statements. देखो, मैंने तुम दोनों की प्रोफाइल चेक की है, और उसमें झूठ की डेंसिटी is insane. So just relax on the judging, bro. Yeah. Right now, I'll have anything. देखा, टी टोटला एंगल भी झूठ था ना? Fuck you, कालचको. Chinese. Right now, I'll take anything. सिस, तुझे लगता है कि गायत्री और बाबा की वजह से हमारी नॉर्मल रिलेशंस की चांस गई इस लाइफ टाइम में? गायत्री और बाबा ने हमें जो ट्रॉमा का गिफ्ट दिया है ना, I mean, हमारी पेरेंट्स की प्रेजेंस और एब्सेंस बहुत सूट अस इक्वली. माँ का बोर्ड-रूम और बाबा के सत्संग सेंटर्स. और अभी थैंकफुली आउट ऑफ रीच, समुंदर में, क्रूज पे. यार पता है, sometimes I think ये फैमिली, लव, रिलेशनशिप्स सब बकवास है यार. I mean, इससे तो क्लियर मेरे कोड्स हैं. You get exactly what you put in. और कम से कम इन कोड्स को तो रीप्रोग्राम कर सकते हैं. But how the fuck do you reprogram childhood scars?